بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى صدق الله مولانا العظيم. عزیزہ بہنوں, ہم سب دنیا میں آئے ہیں, بہت تھوڑے وقت کے لیے آئے ہیں, اور ہم میں سے کسی کو پتہ نہیں ہے کہ اسے دنیا میں کتنا رکنا ہے. موت کا کسی کو پتہ نہیں, اور موت آنے کے ساتھ ہر انسان دنیا کو چھوڑ کر ایک دوسری دنیا کی طرف, آخرت کی طرف منتقل ہوگا. موت کے بعد انسان کو فنا نہیں ہے, موت کے بعد انسان کو اس دنیا سے آخرت کی طرف منتقل ہونا ہے, اور اصل زندگی آخرت کی ہے. جو آخرت میں کامیاب ہوگا وہ ہمیشہ کے لیے کامیاب ہوگا, اور جو آخرت میں ناکام ہوا وہ ہمیشہ کے لیے ناکام ہوگا. اللہ نے یہ دنیا کی جو زندگی دی ہے, یہ آخرت کی ابدی زندگی بنانے کے لیے دی ہے, اور اسی کے لیے تمام نبیوں کو بھیجا گیا ہے کہ ہر نبی دنیا میں انسانوں کو یہ حقیقت سمجھانے کے لیے آیا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی وقتی زندگی ہے, اور دنیا کی زندگی کے بعد ایک آخرت کی ابدی زندگی آنے والی ہے, جہاں انسان کو اپنی دنیا کی زندگی میں جو کچھ کیا ہے اس کا بدلہ اللہ تعالیٰ عطا فرماویں گے. ہاں, جو اپنی زندگی کو اللہ کی مرضی کے مطابق گزار کر جائے گا, اللہ تعالیٰ اسے خوش ہو کر اس دنیا سے 10 گنا بڑی جنت دے گا, اور اس دنیا کی نعمتوں سے زیادہ ایسی ایسی نعمتیں دے گا جو نعمتیں انسان کے تصور میں نہیں ہوگا. اور جو انسان دنیا کی اس زندگی کو اپنی مرضی پہ گزارے گا, اپنی چاہت پر گزارے گا, اللہ کی نافرمانی کا راستہ اختیار کرے گا, اللہ کی اطاعت اور فرما برداری کو چھوڑے گا, یہ انسان دنیا سے ناکام ہو کر جائے گا, اور آخرت میں اسے ہمیشہ کی ناکامی کا منہ دیکھنا ہوگا, جہاں دنیا کی تکلیفوں سے کئی گنا زیادہ تکلیفیں ہیں, اور ایسی تکلیفیں ہیں, ایسی اللہ کی ناراضگی ہوگی جو کبھی اللہ کی ناراضگی بدلے گی نہیں, ہمیشہ اللہ ان سے ناراض ہوگا, اور ہمیشہ انہیں ان مصیبتوں کو بڑھایا جائے گا, اور انسان ہمیشہ کے لیے ان تکلیفوں سے کبھی نجات نہیں پائے گا, بلکہ ہمیشہ انہی تکلیفوں میں رہے گا, اور وہ تکلیفیں بڑھتی ہی رہیں گی, کم ہونے کا سوال نہیں ہے. ہاں, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کے یہ بات فرمائی ہے کہ میں اس اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں جس کے ہاتھ میں انسانوں کی جان میری جان ہے, جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, موت کے بعد انسان کو 2 ٹھکانوں میں سے کسی ایک ٹھکانے میں جانا ہوگا, یا تو ہمیشہ کی جنت ہے
या फिर हमेशा के लिए जहन्नम है। और जन्नत और जहन्नम का ताल्लुक हमारी इस दुनिया की जिंदगी से है। हाँ, दुनिया में जिंदगी गुजारने के दो ही तरीके हैं। एक तरीका यह है कि इस अल्लाह ने हमको पैदा किया है, और जिस अल्लाह ने हमारे लिए इस पूरे दुनिया के निज़ाम को बनाया है और हमारी खिदमत में खुदा ने लगाया है, इंसान अपने खालिक और मालिक को अल्लाह ने जिसने हमको पैदा किया है, और अल्लाह जो हमारा मालिक है उसकी रजा वाली ज़िंदगी इख्तियार करेगा, अल्लाह की बताई हुई तरीके पर ज़िंदगी गुजारेगा, यानी अपनी मनचाही जी चाही ज़िंदगी को छोड़ेगा, दुनिया के इंसानों के तौर तरीक़ों पर चलने के बजाय अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के दर से जो ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा दिया, यानी दीन दिया। 24 घंटे की ज़िंदगी हमें कैसे गुजारनी, एक तो अपनी मर्ज़ी के मुताबिक गुजारना और एक है अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना। जो इंसान दुनिया में इस फिक्र के साथ ज़िंदगी गुजारेगा कि मुझे तो एक दिन मरना है और अल्लाह के सामने जाना है, और मौत के बाद मेरी अबदी ज़िंदगी आने वाली है जहाँ कोई किसी का मददगार नहीं होगा, इंसान की अपनी दुनिया की ज़िंदगी पर इसका फ़ैसला होगा। अगर दुनिया में इंसान ने फिक्र इस बात की कि मेरा अल्लाह नाराज़ ना हो, मेरा अल्लाह मुझसे जिस तरह चाहता है ज़िंदगी गुजारने को मैं ऐसे ही ज़िंदगी गुजारूंगा, तो चाहे वो मर्द हो चाहे औरत हो, तो फिर अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक जो मर्द या औरत ज़िंदगी गुजार कर जाएगा सुबह शाम, सुबह से लेकर शाम तक और शाम से लेकर सुबह तक, इंसान अपनी जो कुछ अमल करता है, जो कुछ ज़िंदगी में काम करता है, उन आमाल को करने के दो ही रास्ते हैं, एक अपनी मर्ज़ी के मुताबिक करना, दुनिया के इंसानों को देखकर दुनिया की ज़ाहरी ज़ेब व ज़ीनत को सामने रख कर अपनी मर्ज़ी पर ज़िंदगी गुजारना, अल्लाह की नाराज़गी का रास्ता इख्तियार करना। और एक यह है कि आदमी दुनिया में ये समझे कि मुझे तो कितने दिन रहना है, एक दिन मुझे मौत आनी है और मरकर मुझे दुनिया छोड़नी है, और मेरी 24 घंटे की ज़िंदगी में जैसे गुजारता हूँ उसका मुझे हिसाब देना होगा, और उस मेरी 24 घंटे की ज़िंदगी में जो आमाल मैं करता हूँ उस आमाल पर मौत के बाद अल्लाह ताला मेरा हिसाब देगा और इस आमाल पर मेरा फ़ैसला होगा। लिहाजा मुझे अपनी दुनिया की वक्ती ज़िंदगी चंद साल ज़िंदगी में अपनी जी की चाहतों को पूरी करने के बजाय मुझे अल्लाह की चाहत के मुताबिक जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीक़ा ज़िंदगी गुजारने का बताया उस तरीके पर ज़िंदगी अगर मैं गुजारूंगा तो अल्लाह ताला खुश होकर मेरी आखिरत की अबदी ज़िंदगी बना देगा, और हमेशा हमेशा की नेमतें मुझे मिलेंगी, और हमेशा हमेशा के लिए अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी का परवाना मिलेगा, और उस आखिरत की अबदी ज़िंदगी में अल्लाह ताला शान हो इंसान को ऐसी ऐसी नेमतें देगा जिन नेमतों को इंसान ने कभी सोचा नहीं होगा। मरने के बाद जो ज़िंदगी वो हमेशा की ज़िंदगी है, वो कभी ख़त्म नहीं होगी, उस ज़िंदगी में कभी फना नहीं है, हमेशा हमेशा इंसान को बाकी रहना है। ये नहीं है कि दुनिया में मनचाही जी की चाहतें पूरे करके मर जाएंगे तो मरने के बाद फिर हमें ख़त्म हो जाएंगे, ये बात नहीं है, बल्कि इस पर आखिरत की अबदी ज़िंदगी है जिसकी कोई हद नहीं है, जिस ज़िंदगी की कोई हद नहीं है, अबदी ज़िंदगी है, और वहाँ की ज़िंदगी में अबदी राहतें हैं या अबदी तकलीफें हैं। जो तकलीफ़ में होगा वो हमेशा के लिए तकलीफ होगा, एक मिनट और एक सेकंड के लिए वो तकलीफ़ उससे दूर नहीं होगी। और जो नियामतों की अल्लाह ने राज़ी होकर जिन्हें नियामतों की ज़िंदगी दी होगी जन्नत, वहाँ हमेशा के लिए इसे राहत होगी, इज्जत होगी, हमेशा के इसकी जी की चाहतों को अल्लाह पूरी करता रहेगा और अल्लाह ताला इसकी नेमतों को बढ़ाता ही रहेगा। इसमें मेरे अज़ीज़ बहनों मसला इतना नहीं है, हम गफलत में हैं और मौत एक दिन आकर इंसान को पकड़ लेती है। बड़ा बदनसीब इंसान है जो दुनिया से गफलत की हालत में मर कर जाए।
और बड़ा खुश नसीब वो बंदा और बंदी है जो अपनी ज़िंदगी को गनीमत समझकर अपनी 24 घंटे की ज़िंदगी के हर काम को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जैसे करने को फरमाया ऐसे वो ज़िंदगी को गुजारे। 24 घंटे की ज़िंदगी में हर मौके पर, हम तो 24 घंटे की ज़िंदगी में सुबह से उठकर शाम को सोने तक जो काम कर रहे हैं, बोलने में पाबंद हैं, चलने में पाबंद हैं, घर में रहने में पाबंद हैं और कपड़ों के पहनने में हम पाबंद हैं, हम अपनी गमी और खुशी में पाबंद हैं, अपनी मर्ज़ी पर या दुनिया के नादान इंसानों की गफलत वाली ज़िंदगी को देखकर हम उसके मुताबिक ज़िंदगी गुजारें तो ये हमारे लिए बड़ा नुकसान का रास्ता है। अल्लाह ताला शानहू ने देखकर चलने के लिए अपने नबी को फरमाया कि मेरा नबी तुम्हारे लिए नमूना है, अपनी ज़िंदगी को मेरे नबी को देखकर और मेरे नबी के तरीक़े पर ज़िंदगी गुजारो। हाँ, हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का शुक्र है ज़िंदगी के हर मोड़ पर हमारी रहबरी फरमाई है। हर काम में एक मुसलमान सुबह उठे तो किस हालत में उठे और सुबह उठकर उसके क्या अमाल हैं और फिर अपनी खाने और पीने का क्या इसका तरीका है। जो काम करेगा उसकी आपने रहबरी फरमाई है। मुसलमान हंसेगा तो हंसने का क्या तरीका है उसका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को यहाँ तक फरमाया कि हंसने में आवाज़ से ना हंसो, अगर आवाज़ से हंसोगे तो ये हंसना तुम्हारी कब्र में अंधेरा लाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में आप हंसे तो आपने आवाज़ से आपने हंसी नहीं फरमाई। साहबा फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुशी में आप हंसते तो आपके दांत नज़र आते, आवाज़ आपके हंसने में नहीं थी। जिस नबी ने हमें इस छोटी छोटी बातों पर रहबरी फरमाई है उस नबी ने हमें और काम तमाम आमाल में रहबरी फरमाई है। हाँ, हमें दुनिया में कैसे जीना, हमारी शादियों के तरीके क्या हों, हमारी गमी का रास्ता कैसा हो, हम अपनी औलाद की परवरिश कैसे करें, हम अपनी 24 घंटे की ज़िंदगी कैसे गुजारें, हम नमाज पढ़ें तो नमाज कैसे पढ़ें। दीन इस्लाम जो है, इस दीन इस्लाम में ईमानियात हैं, इबादात हैं, लेन देन मामलात हैं, माशरत रहन सहन है और अखलाक हैं। ये 5 शोबे हैं दीन के। ईमानियात, सबसे पहले ईमान है। ईमान को समझना और सीखना और ईमान को मेहनत करके दिल में उतारना, ये पहला तकाजा है। जितना हम मेहनत करके दिल में कलमे तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को दिल में उतारेंगे, ईमान की जगह दिल है। और इस ईमान का पहला तकाजा यह है कि हम में से हर एक अपने दिल से अल्लाह के सिवा हर चीज़ का खौफ निकाले, किसी का डर दिल में ना हो। न हम इंसानों से डरें, न हम समाज से डरें, न हम किसी और मखलूक से डरें। किसी मखलूक का डर हमारे दिल में नहीं होना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह के सिवा कोई भी मखलूक है, कोई भी चीज़ और कोई भी इंसान है या कोई भी जानवर है, ये नफ़ा नुकसान पहुंचाने में अल्लाह के मोहताज हैं। अल्लाह के इरादे के बगैर ये न नफ़ा पहुंचा सकते हैं न नुकसान पहुंचा सकते हैं। इज्जत और जिल्लत किसी के हाथ में नहीं है, इज्जत और जिल्लत का मालिक एक अल्लाह है। सुकून और चैन इत्मीनान की ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में है, न एयर कंडीशन के बंगलों में है, न दुनिया के मार्बल के मकानों में है और न दुनिया की चीज़ों की फरावानी में है, न घरों में अपने घरों में नई नई चीज़ें लाने में है। सुकून और चैन और इत्मीनान अल्लाह ने अपने हाथ में रखा है। वो जिसे सुकून देगा उसे सुकून मिलेगा और जिसकी ज़िंदगी परेशानी में डाल देगा वो परेशान होगा, चाहे वो कितने बड़ा मालदार हो, चाहे वो कितने सोने और चांदी के जेवरात का मालिक हो और चाहे इसका बंगला कितना ही सबसे ऊंचा बना दे, लेकिन अल्लाह जब उसकी परेशानी का फैसला करेंगे तो वो परेशान होगा
उसे सुकून नहीं मिल सकता। ये बात समझने की है, इसे ईमान कहते हैं। आज अपने हम अपने ईमान के एतबार से हमारा ईमान हमारा यकीन फासिद है। हम दुनिया की इन चीज़ों पर ललचाई निगाहों से देखकर हम इन दुनिया की चीज़ों के हासिल होने में अपना सुकून अपना चैन अपनी इज्जत समझते हैं, हालांकि ये बात नहीं है। अल्लाह का ज़ाब्ता इंसानों की ज़िंदगी बनाने का ये है कि जो भी इंसान इस बात की कोशिश करेगा कि मुझे अल्लाह की इताअत के साथ चलना है और हमें मुझे अल्लाह के नबी के तरीक़े पर चलना है और नबी ही के बताए हुए रास्ते पर ज़िंदगी गुजारनी है, अल्लाह ताला शानहु इसकी ज़िंदगी को खुशहाल बना देगा। दुनिया में अल्लाह इसे दिल का सुकून देगा, चैन देगा और इसे इज्जत देगा और इसकी ज़िंदगी में बरकत देगा। अल्लाह ताला शानहु इसकी औलाद को इसके लिए रहमत बना देगा और इसकी औलाद को इसके लिए आंखों की ठंडक बना देगा। और इस ज़िंदगी को जब हम अपनी ज़िंदगी में लाएंगे तो अल्लाह इसके नतीजे में हमारे आपस में मोहब्बत डाल देगा। हमारी आपस की लड़ाइयाँ, आपस की हसद कीना और आपस के एक दूसरे की नाराज़गी के रास्ते हम छोड़कर हम एक दूसरे से मोहब्बत का रास्ता इख्तियार करेंगे, एक ज़िंदगी मिलेगी। मोहब्बत अल्लाह की तरफ से दिलों में डाली जाती है और मोहब्बत डालने का ज़ाब्ता यह है कि जो भी अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की मर्ज़ी गुजारेगा और अल्लाह के नबी के तरीक़े पर अपनी ज़िंदगी को इख्तियार करेगा, अल्लाह ताला शानहु इस मर्द के लिए इस औरत के लिए माल हो पैसे हो न हो इस दुनिया के होने न होने का कोई ताल्लुक नहीं है ज़िंदगी में सुकून चैन हासिल करने के लिए। असल ज़िंदगी ये है कि आदमी चाहे मर्द हो या औरत हो अपनी ज़िंदगी को अल्लाह की मर्ज़ी पर गुजारे, फिर अल्लाह ताला इसके दिल को सुकून देते हैं, इसके लिए दुनिया में खैर व बरकत के फैसले करते हैं, अल्लाह इसकी औलाद को इसकी आँखों की ठंडक बना देते हैं, इसके बच्चे इनके बच्चों की ज़िंदगी में सुकून दे देते हैं, खुशहाल ज़िंदगी पाकीज़ा ज़िंदगी दिल का सुकून वाली ज़िंदगी हाँ खैर व बरकत वाली ज़िंदगी खुदा इनको दे देते हैं दुनिया में। हाँ लोगों के दिलों में अल्लाह इनकी मोहब्बत डाल देते हैं। हाँ आप देखिए हमारे इस गोदरे में मौली अहमद अदा साहब थे, हालांकि उनके पास दुनिया नहीं थी और न रखते थे वो, लेकिन लोगों के दिलों में उनकी मोहब्बत थी, मर्दों के दिलों में औरतों के दिलों में अल्लाह ने मोहब्बत डाली थी। ऐसे अभी इस गोदरे में अल्लाह के बहुत से नेक बंदे हैं जिनके पास दुनिया और दुनिया की चीज़ें कम हैं लेकिन उनकी ज़िंदगियां अल्लाह की तात ज़िंदगियां हैं। तो आज भी लोगों के दिलों में अल्लाह ने उनकी मोहब्बत डाली है। हाँ इसलिए अज़ बहनों एक ज़िंदगी है जिसको हमारी ज़िंदगी में हमें लाने से आएगी वो, ये बात खूब याद रखें। ये ज़िंदगी लाने की फ़िक्र करोगी तो वो ज़िंदगी आएगी। हज़रत राबिया अदविया एक अल्लाह वाली गुजरी हैं, औरत है। हज़रत राबिया अदविया एक बहुत बड़ी वली है, एक उस ज़माने के वली कोई और थे। उन्होंने हज़रत राबिया अदविया की मुलाकात का इरादा किया और मुलाकात के लिए उनके बस्ती में वो तशरीफ ले गए। लोगों ने कहा कि वो तो जंगल में बकरियाँ चराती होंगी, तो वो उन्हें जंगल में मुलाकात के लिए वहाँ गए। तो हज़रत राबिया तो जंगल में जाकर देखा कि बकरियाँ जो हैं और उनके साथ भेड़िया जो बकरी को फाड़ खाता है, ये दोनों साथ हैं और बकरियाँ चर रही हैं। और हज़रत राबिया अदविया जो हैं दरख्त के नीचे अल्लाह की इबादत में नमाज में मशगूल हैं। जब हज़रत राबिया अदविया ने नमाज पूरी की तो ये बुज़ुर्ग ने जाकर कहा, राबिया ये तो ये भेड़ी और बकरियां साथ ही रहते हैं, भेड़िए तुम्हारी बकरियों को फाड़ नहीं खाते। तो हज़रत राबिया अदविया ने एक अजीब जवाब दिया। हज़रत राबिया अदविया ने उन बुज़ुर्गों को ये बात कही, मैंने मेरे अल्लाह से सुलह कर ली कि मैं उसकी नाफरमानी नहीं करूँगी, मैं उसे हमेशा राज़ी रखूँगी।
राजी उसको राजी करने वाले अमल करूंगी, तो मैंने जब मेरे अल्लाह से सुलह कर ली तो मेरे अल्लाह ने मेरी बकरियों और भेड़ियों के दरमियान में सुलह करा दी। आज हम अपने घरों परेशान हैं, बहुत सी बहनें अपने शौहरों के बारे में, बहुत सी बहनें अपने बच्चों के बारे में, बहुत सी बहनें अपने खानदान और अपने मोहल्ले के मोहल्ले वालों से परेशान हैं। क्यों? हमारी जिंदगी अल्लाह की रजा से हटी हुई है। जब इंसान अल्लाह को राजी करता है तो अल्लाह हर मखलूक को उसके बारे में उसके ताबे कर देता है, और अल्लाह ताला उसके और हर मखलूक के दरमियान में सुलह कर देता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मदीना मुनव्वरा में खुतबा दिया पूरी दुनिया के इंसानों के लिए, कयामत तक के आने वाले इंसानों के लिए आपने एक आलमी खुतबा दिया है। परेशानियों से निकलने का रास्ता आपने बताया है, मन असलह मा बैनहु व बैन अल्लाह असलह अल्लाह मा बैनहु व बैन खल्क़ी, कि जो भी मर्द हो या औरत अल्लाह से सुलह कर लेगा और अल्लाह को राजी करके जिंदगी गुजारेगा और अल्लाह की ताअत वाली जिंदगी गुजारेगा तो अल्लाह ताला शान हो, मैं पीऊंगा ही नहीं, इसको यहां से हटा दो तुम लोग। मन असलह मा बैनहु व बैन अल्लाह असलह अल्लाह मा बैनहु व बैन खल्क़ी, जो अल्लाह और अपने दरमियान में सुलह कर लेता है, यानी इस बात पर सुलह करता है कि अल्लाह आपकी नाफरमानी नहीं करूंगा, आपकी इताअत का जिंदगी गुजारूंगा, तो अल्लाह ताला शानो इसके और मखलूक के दरमियान में सुलह करा देते हैं। फिर मखलूक से इसको कोई बिगाड़ नहीं होता, अल्लाह लोगों के दिलों में इसकी मोहब्बत डाल देते हैं और लोगों के अंदर इसकी लोगों के दिलों में इसकी इज्जत डाल देते हैं और इसकी औलाद इसकी फरमाबरदार और इताअत करने वाली बन जाती है और इसका शौहर इसके दिल में इसकी हमदर्दी आ जाती है, इसके खानदान आपस में इनके दिनों में एक दूसरे की हमदर्दी एक दूसरे की खैरखाई के जज्बे आते हैं, जिसकी बुनियाद पर इनकी दुनिया की जिंदगी भी खुशहाल बन जाती है। ये एक दूसरे के मददगार बनते हैं, ये एक दूसरे के लिए राहत पहुंचाने के जज्बात इनमें आते हैं और फिर हमारी औलादें हमारे लिए खुदा आंखों की ठंडक बना देता है। ये बात साफ है इज्जत बहनों, जब हम अल्लाह की नाफरमानी करेंगे तो अल्लाह ताला हर चीज को हमारी नाफरमानी में लगा देगा। सीधी बात यह है, इसलिए इज्जत बहनों एक फिक्र की बात है हम सब के लिए। ये जो तबलीग की मेहनत है, इस तबलीग की मेहनत से हर मर्द औरत को यही बात समझाई जा रही है कि मेरी अज़ीज़ बहनों हमारी परेशानियों का इलाज दुनिया में नहीं है, माल पैसे कौड़ियों ठीकरों में नहीं है और किस्म किस्म की चीज़ें घरों में लाने में नहीं है। हमारी जिंदगी पुरसकून चैन वाली जिंदगी राहत वाली जिंदगी दुनिया में खुशहाल जिंदगी हमारे बनाने का रास्ता यह है कि हम अपने आप को सही रुख पर ले आएँ। चीज़ें कम होगी ज़्यादा इसका कोई नहीं है, हाँ हमारे पास कोई चार पहिए वाली गाड़ियाँ नहीं हैं लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह हर मसला हमारा आसान कर देता है। हाँ कोई ये नहीं है और हमारा छोटा घर है तो ऐसा नहीं हम परेशान हैं, अल्लाह ने सुकून चैन जिंदगी दे रखी है। हाँ तो ये एक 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 एक, एक फिक्र की बात ये है कि हम जो परेशान हैं और हमारे घरों में और हमारे खानदानों में और हमारी बस्ती में जितनी आपस के झगड़े लड़ाइयाँ और जितना हमारे अंदर बेचैनियाँ परेशानियाँ हैं वो तो ऊपर से फैसला हुआ इसलिए है, अल्लाह की तरफ से फैसला है। कुरान पाक में अल्लाह इस बात को फरमाते हैं कि जो कुछ मुसीबतें तुम्हारे पर आती हैं ये तुम्हारे हाथों की कमाई है। मतलब नमाजें छोड़ेंगे, बेहयाई का रास्ता इख्तियार करेंगे, अपने कपड़ों को अल्लाह के रसूल के सुन्नत के खिलाफ पहनेंगे, अपने बच्चों को पहनाएंगे, इनकी कमाई का रास्ता ठीक नहीं होगा, हलाल हराम की तमीज़ के बगैर कमाएंगे, बेहयाई बेशर्मी बेपर्दगी नहीं गुजारेंगे, अल्लाह ताला शानहू इनकी जिंदगियां तंग कर देगा। आज आप सोचिए हमारे घोदरे में इस वक्त हमारे पास जितनी दुनिया आई है शायद किसी जमाने में इतनी दुनिया गोदरे वालों के पास नहीं थी। हमारे बचपने का जमाना तो हमने देखा है कि हमारे बचपने में हमारे घर में लाइट नहीं थी
और घर में एक दिया था, उस दिए को घर के पूरे घर में उस दिए से रोशनी हासिल की जाती थी। दो तीन कमरे उसमें से उसी एक एक दिए से पूरे घर में रोशनी रखी जाती थी, कुछ नहीं था। तुम्हारी ये सोसाइटी के बारे में आप पूछ लो, कुछ आज से 40-50 साल पहले का मामला क्या था, यहाँ पर लाइट तो कुछ नहीं थी और यहाँ रास्तों में फानूस थे, गैस सेल के फानूस। शाम बहुत बड़ा बारबरकत है जिस निकाह में कम से कम खर्चा हो और सादा हो। अज़ीज़ बहनों, हम अपनी थोड़े थोड़े वक्त के लिए, एक दो दिन के लिए अपनी जी की चाहतों को पूरी करते हैं और अल्लाह को नाराज़ करते हैं और अपनी औलाद की निकाहों के बरकत को जिंदगी भर के लिए ख़त्म करते हैं और ज़िंदगी भर फिर परेशानी का शिकार बनते हैं। मसला यूँ है, अल्लाह ने जो माल दिया है वो माल अल्लाह ने अपनी मर्जी पर लगाने के लिए दिया है, याद रखो। ये अल्लाह के माल अल्लाह की दी हुई नेमतों की नाकदरी है और नाकदरी करने से अल्लाह उन नेमतों को छीन देता है, परेशानियों का शिकार बनता है आदमी। अल्लाह के यहाँ झील है, अंधेर नहीं है, अल्लाह सब कुछ देख रहा है, कौन किस बुनियाद पर चल रहा है, इनकी रातें कैसे गुजरती हैं, इनके दिन कैसे गुजरते हैं, ये मेरी इताअत के खिलाफ कितनी ज़िंदगी गुजारते हैं। अल्लाह ताला इंसान को फौरन पकड़ता नहीं है, उसके यहाँ एक वक्त मुतय्यन होता है। उस वक्त तक अगर ये बंदा या बंदी अपनी गलत ज़िंदगी से तौबा कर लेते हैं और ज़िंदगी के रुख को ठीक कर लेते हैं तो अल्लाह ताला शानो इनके साथ रहम करम का मामला फरमा कर इनकी नेमतों को बाकी रखते हैं और नेमतों को खुदा बढ़ा देते हैं। और जब बंदा और बंदी इसको इस अपनी गलत ज़िंदगी को नहीं छोड़ते और जिस वक्त को अल्लाह ने तय कर रखा है उस वक्त तक ये अल्लाह की नाफरमानी के साथ चलते हैं तो फिर अल्लाह अपना हुक्म ले आते हैं और अल्लाह इन नेमतों को इनसे छीनते हैं और इनकी ज़िंदगी में मुसीबतों के दरवाजे खोल देते हैं। फिर कोई भी हो, मौली साहब हो या मिस्टर साहब हो, और मालदार हो या गरीब हो, और कोई भी माँ की पूत हो, हाँ ठीक है, ढील के ज़माने में आदमी सोचता है मुझे कौन रोकने वाला है, मुझे कौन मना करने वाला है, कौन मेरे पास आएगा। अज़ीज़ बहनों, ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है। हाँ, और अगर अल्लाह के बंदे हमें किसी मामले में समझाने के लिए आए तो ये समझो कि अल्लाह हमारी तरफ उस अपनी रहमत के साथ मुतवज्जे है और जब हमें समझाने के बाद अगर हमें तौफीक मिल जाए तो दो रकात नमाज पर शुक्र अदा करो और अगर हम समझाने के बाद अपने हाल को न बदलें, ये बहुत बड़ी खतरे की घंटी है। अल्लाह किसी बंदे या बंदी को उस वक्त तक नहीं पकड़ते जब तक अपनी हुज्जत ताम नहीं करते। इसलिए बहनों, बड़ी फिक्र की बात है। और खैर, चलो दुनिया में कर लो, दुनिया में करने के बाद फिर मरने के बाद क्या होगा। अगर मौत तक चलो जिंदगी गुजरती रही, लेकिन फिर जो कुछ किया है वो तो साथ लेके जाएगा आदमी, अपनी कब्र में लेके जाएगा। इसीलिए हजरत अली ने फरमाया, तेरी कब्र तेरे आमाल की पेटी है, संदूक है, तू जो कुछ कर रहा है अपनी कब्र में जमा कर रहा है और जब मौत के बाद तू कब्र में जाएगा तो तेरे हुए आमाल और करतूत तेरे सामने आ जाएंगे। इसलिए जो आता है हदीसों में, किताबों में, कि इंसान जब मरकर कब्र में लिटाया जाता है तो इसकी नमाज इसके दाहिने तरफ हो जाती है कब्र में, हाँ, रोज़ा बाईं तरफ हो जाता है, हाँ, सदका व खैरात सर की तरफ हो जाते हैं और नेक आमाल जितने भी और हैं वो पैरों की तरफ हो जाते हैं। और कब्र में जब मुनकर नकीर या अजाब के फरिश्ते आते हैं तो इनके ये तमाम आमाल इसकी हिफाजत करते हैं, जिस तरफ से भी वो जाता है वो आमल वहाँ से उसको हटा देता है और हिसाब व किताब के बाद फिर उसे नींद मीठी नींद सुला दिया जाता है। ये आमाल हैं। आपने फजाइल की किताब में सुना होगा कि जब नमाज की पाबंदी की जाती है तो नमाज की पाबंदी पर अल्लाह सबसे पहले रोजी की तंगी दूर करता है। रोजी की
रोजी की तंगी की माल ज्यादा आने से नहीं होती तंगी दूर, माल ज्यादा आने से तंगी दूर नहीं होती। आप देखिए जो भी मालदार हैं जिनके पास बहुत माल है वो भी परेशान है, उनके कहाँ तंगी दूर है, वो तो और ज्यादा माल चाहते हैं और रात दिन थकते रहते हैं, और थकते रहने के बाद भी ये कह रही कि मेरी तो कोई जिंदगी है न, वक्त पर खाना है न कुछ है, तंगी दूर नहीं होती। तंगी अल्लाह दूर करते हैं, और तंगी दूर करने का जाब्ता यह है कि नमाज का एहतमाम करो, अपनी औलाद को नमाज का एहतमाम कराओ। 7 साल का बच्चा हो उसकी नमाज पढ़ाओ उसे, और 10 साल का बच्चा हो तो उसकी नमाज न पढ़ने पर उसकी उसको सजा करो, नमाज पढ़ाओ इन्हें। अपने बच्चे जब बचपने से नमाज के पाबंद बनेंगे तो इंशाअल्लाह जवान होने के बाद ये नमाज नहीं छोड़ेंगे। अपनी बच्चियों की फिक्र करो, अपनी बच्चियों को 7 साल की बच्चियां आपकी हैं इनकी फिक्र करो, ये घर में हया शर्म के साथ रहें, पर्दे के साथ रहें, और ये नमाज का एहतमाम करें, कुरान की तिलावत करें, तस्बीह पढ़ें, सुन्नत के मुताबिक खाना खाएं। ये तुम अपने बच्चों को बचपने से जब इसका ख्याल रखित करोगी तो फिर ये बच्चे बड़े होकर सही जिंदगी गुजारने वाले बनेंगे। फिर बड़े होकर तुम्हें सताएंगे नहीं, फिर बड़े होकर तुम्हारी नाफरमानी नहीं करेंगे, और तुम्हारी इस फिक्र के साथ अल्लाह तुम्हें भी सही जिंदगी की तौफीक देगा। और सारी बात है हमारे बच्चे हमारी कब मानेंगे, जब हम उस जिंदगी को अपनाएंगे, हम भी नमाज की पाबंदी करेंगे, हम भी तस्बीह रोजाना पढ़ेंगे, कुरान की तिलावत करेंगे, नबी की सुन्नत पर जिंदगी गुजारेंगे, और हमें हमारे औलाद ये काम करते हुए देखेगा देखेंगे तो ये वो काम करेंगे जब तुम कहोगे करेंगे वो। हम अल्लाह की इताअत की तरफ चलेंगे और फिर हम अपनी औलाद को इताअत खुदावंदी का हुक्म देंगे, हमारी औलाद हमारी बात को मानेगी। और जब ये जिंदगी हमारे अंदर हमारी औलादों में घरों में आएगी तो अल्लाह की रहमतें आएंगी, रहमत के फरिश्ते घरों में आएंगे, शयातीन और जिन्नात घरों से निकल जाएंगे, और अल्लाह ताला शानो हमारी रोजी में बरकत दे देगा। तो सबसे पहले नमाज का एहतमाम करने पर अल्लाह ताला रोजे की तंगी को दूर करते हैं। अपने शौहरों को नमाज का पाबंद बनाओ, खुश न हो जाओ वो तुम्हें ज्यादा रुपए दे रहे हैं तो जिंदगी बनेगी नहीं होगी, इसमें अल्लाह परेशानी डालेगा। नमाज का एहतमाम, जैसे आप उनके खाने का फिक्र करती हैं कि वक्त पर खाना दे देती हैं, आपको ये भी फिक्र होनी चाहिए कि वक्त पर नमाज पढ़ेंगे, इनके 5 वक्त की नमाज। और अपने शौहरों को दीन पर लाने का रास्ता अखलाक है, आप अपने शौहरों के साथ अच्छा बर्ताव करें, नरमी का बर्ताव करें, लड़ाई की रास्ते इख्तियार न करें, और इनकी खिदमत इतनी करें कि जिस खिदमत की बुनियाद पर वो तुमसे खुश होकर तुम्हारी बात मानने वाले बने। खुद भी नमाज की पाबंद बनो। हाँ, जिस चीज को तुम अपने बच्चों से और अपने खानदान से चाहती हो वो पहले अपनी जिंदगी में लाओ। अल्लाह ने अपने नबी को ये बात का हुक्म दिया है, वअमुर अहलका बिस्सलाती वस्तबिर अलैहा। प्यारे नबी, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म कीजिए और आप भी नमाज के पाबंद रहिए, जिंदगी तब बनती है। तबलीग में भी उसी अल्लाह के बंदे बंदी की बात का असर होता है जो खुद पाबंद होता है, खुद जो कुछ कह रहा है वो अपनी जिंदगी में लेता है, खुद पाबंद होकर नमाज का, जिक्र का, तिलावत का, सुन्नत का, अखलाक, जो नबी वाली जिंदगी है उस नबी वाली जिंदगी के पाबंद होकर जो भी मेहनत करेंगे अल्लाह इनकी मेहनत से दुनिया में हिदायत फैलाएगा, चाहे मर्द हो चाहे औरतें हो। दावत की मेहनत का मकसद तो यह है कि मेरी जिंदगी में ये आए, और मेरी जिंदगी में आएगा कैसे, जब मैं लाऊंगा, जब मैं अपनी नमाज की पाबंदी की फिक्र करूंगा तो मेरी नमाज वक्त पर हो जाएगी, मैं अपनी जबान को गलत इस्तेमाल करने से रोकने की फिक्र करूंगा तो मेरी जुबान गलत बोलने से रुक जाएगी, मैं अपने आप को हराम खाने और लुकमे को पेट पर जाने से रोकने की कोशिश करूंगा मेरा पेट हराम लुकमे से बच जाएगा। मेरी जिंदगी में मैं जब ये फिक्र करूंगा कि मेरी जिंदगी में अल्लाह के नबी की सुन्नत आए,
मैं अल्लाह के नबी की सुन्नत पर चलूंगा, जिंदगी गुजारूंगा, अल्लाह मुझे अपना दोस्त बना लेगा, महबूब बना लेगा। अल्लाह ने कुरान पाक में अपना ज़ाब्ता बनाया है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अपनी उम्मत से कह दीजिए और इन कुन तुम तुहिब्बुन अल्लाह फत्तबिउनि, कि तुम अल्लाह के महबूब बनना चाहते हो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करे, तुम्हें अपना दोस्त बना ले, तो तुम मेरी पैरवी करो, मेरी सुन्नतों पर चलो। अल्लाह के नबी ने खाने से नहीं रोका, पीने से नहीं रोका, कपड़े और किसी चीज़ से नहीं रोका, मकान बनाने से नहीं रोका, लेकिन आपने एक तरीका बताया है कि हर काम सादगी से करो। तुम्हारा मकान बनाओ, राहत और आराम सहूलत के एतबार से बनाओ, इसको अपनी चाहतों के एतबार से ना बनाओ, कि घर में सहूलत हो रहने की, बैठने की, मेहमान आए तो उसके लिए जगह की और तमाम और चीज़ों की सहूलत हो, इस सहूलत के हिसाब से मकान बनाओ, इसे कोई नहीं रोकता। लेकिन अपनी चाहतें और लोगों को देख देख कर, हाँ, ख्वाहिशात की बुनियाद पर अपने माल को खर्च करना, ये तो अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरी उम्मत का बदतरीन माल वो है जो इमारतों में और ताबीर में खर्च हो। आपने इसको पसंद नहीं फरमाया। और आप देख लीजिए कि बड़े बड़े बंगले बनाने के बाद हाल क्या है, कुछ भी नहीं है, परेशानी के सिवा, टेंशन के सिवा, रोजाना जिंदगी में तंगियां, परेशानियां, परेशानियों के दरवाजे खुलते हैं। अज़ीज़ बहनों, इसका इलाज ये है कि हम अपनी गलत जिंदगी से तौबा करें, अपनी गलत, हमारी जिंदगियां गलत गुजर रही हैं, हाँ, हम जिंदगी को सही रुख पर लाएं, अपने दिल में खौफ खुदा पैदा करें, इतना खौफ खुदा पैदा हो कि जो खौफ अल्लाह की नाफरमानी से रोक दे। जैसे दुनिया की हुकूमतों का खौफ होता है तो हुकूमतों की हुक्मों के कानून की खिलाफ वर्जी करने से घबराता है आदमी, डर है, हाँ। ऐसे जब अल्लाह का डर आएगा जिंदगी में तो आदमी रात के अंधेरे में नाफरमानी से रुकेगा, तन्हाई में, हाँ, फिर दुनिया में जहां भी जाएगा अल्लाह से डरेगा, ये कि अल्लाह है, मुझे अल्लाह देख रहा है, मुझे अल्लाह को जवाब देना है। ये तो साफ है, एक दिन मरना है और मरकर अल्लाह को जवाब देना है, मुझे भी और आपको भी, और वहां कोई किसी का नहीं है, ला तज़िरु वाज़िरतु विज़्रा उख़्रा, वहां कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा, कोई किसी को नफा नहीं पहुंचाएगा। यौम यफ़िरुल मर्उ मिन अखी व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी, कि कयामत में, आखिरत में हर इंसान दूसरे से भागेगा, माँ अपनी औलाद से, औलाद अपने माँ बाप से, बीवी अपने शोहर से, शोहर अपनी बीवी से, हर एक दूसरे से भागेगा, कोई किसी को नफा नहीं पहुंचाएगा, भाई बहन से, बहन अपने भाई से, हर आदमी अपने किए हुए अमाल के हवाले होगा। इस तरह बहनों, ये दुनिया की जिंदगी वक्ती है, इस जिंदगी को गनीमत समझे, चांस है अपनी आखिरत के बनाने का। अब तक जो जिंदगी गुजरी है गफलत में, माफी मांगने की जरूरत है। अल्लाह का शुक्र एहसान है कि अल्लाह ने अपने गलत जिंदगी गुजारने वाले बंदियों को, बंदियों को तौबा दी है कि मेरे बंदो, ठीक है, तुमसे भूल में मेरी नाफरमानी हो गई है, तुम मुझसे तौबा कर लो, मुझसे माफी मांग लो और अपनी जिंदगी के आइंदा सही करने का तय कर लो, मैं तुम्हें माफ कर दूंगा। अल्लाह तो इतना करीम है कि बंदों की तौबा करने पर माफ भी करते हैं और तौबा करने पर सवाब भी देते हैं और जिंदगी के रुख को ठीक कर। ये बात साफ है, जिस दिन हमने अपनी गलत जिंदगी से तौबा का फैसला कर लिया और अपनी जिंदगी के रुख को ठीक करने का इरादा कर लिया, उसी वक्त से अल्लाह हमारे मसाइल को आसान कर देगा, हमारे परेशानियों के दरवाजे बंद करेगा। और जब तक हम अपनी जिंदगी को अपनी चाहतों से के मुताबिक गुजारेंगे और इन दुनिया के नादान इंसानों को देकर चलेंगे कि इनके मकानात ऐसे हमारी मकानात बने, इनकी शादियों में ये हुआ तो हम भी करें, इनकी शादियों को देकर अपनी शादियां ना करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने और आपके सहाबा की शादियाँ किस तरीके पर थी, मैं उस तरीके पर शादी करूँ मेरी औलाद की, ताकि मेरे अल्लाह की रहमतें मेरे साथ शामिल हो जाएं, मेरी औलाद के लिए अल्लाह के यहाँ से बरकतों के दरवाजे खुल जाएं
और अल्लाह खुश होकर दुनिया की जिंदगी राहत की बना दे और मरने के बाद हमेशा के लिए हमारे लिए अल्लाह कामयाबी का फैसला कर दे। मेरे घर में मुझे कैसे रहना, मेरे नबी के जमाने में, मेरे नबी के जमाने में हर उम्मती जैसे जिंदगी गुजारता था मुझे अपने अपने घर में ऐसी जिंदगी गुजारनी। इस तरीके से अल्लाह की तात जिंदगी जब हमारे अंदर आएगी तो अल्लाह इन तमाम दुनिया की परेशानियों को हटाकर हमारे लिए रहमत के बरकतों के दरवाजे खोलेगा और मौत का दिन हमारा खुशी का दिन होगा। जो अल्लाह के बंदी और अल्लाह की बंदियां दुनिया में इस फिक्र के साथ जिंदगी गुजारते हैं कि हमें तो दुनिया में अल्लाह का बंदा बनकर जीना है, अल्लाह का बंदा बनकर जीने के माने मुझे तो अल्लाह की बात मानकर चलना है, हर काम में अल्लाह की मानना, और इसी के लिए इल्म है। इल्म जो कुरान और हदीस का इल्म है वो इसी के लिए अल्लाह ने उतारा है कि मेरे बंदे इस इल्म की रोशनी में मैं क्या क्या चाहता हूं सीखें, हर मौके का इल्म सीखें कि इस मौके पर अल्लाह ने मुझे कैसे इस काम के करने का तरीका बताया है। शादी के वक्त में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जैसे शादी का तरीका बताया, हम ऐसे अपने आप को उस पर उसका पाबंद करें। अज़ीज़ बहनों, एक थोड़ी देर के लिए अपने जज्बात को कुर्बान करोगी और अपनी चाहतों को ये करोगी और थोड़ी देर, एक दो तीन दिन जो नादान लोग हैं वो जो कुछ कहना चाहे कह लेंगे, लेकिन हमेशा के लिए अल्लाह खुश होकर हमारे बच्चों के लिए रहमत के बरकतों के दरवाजे खोल देगा और अल्लाह ताला इनकी ज़िंदगी में आसानियाँ पैदा कर देगा और मोहब्बतें ज़िंदगी में डाल देगा और हमारे घरों में बरकतें आएंगी। अल्लाह खुश होगा, अल्लाह के नबी खुश होंगे। अच्छा मैंने जरा सोचो, हमारी जो कुछ हरकतें हैं, जो कुछ हम कर रहे हैं वो अल्लाह भी देख रहा है और अल्लाह के नबी के पास भी इसके तमाम कागजारियाँ पहुँच रही हैं। अल्लाह के नबी को कितनी तकलीफ़ होती होगी जब हम अल्लाह के नबी की सुन्नत को पायमाल करके नबी के दुश्मनों के तरीक़ों पर जिंदगी लाएंगे, अल्लाह और अल्लाह के रसूल कितने नाराज़ होंगे। इसलिए बहनों, ये कोई ऐसी बात नहीं है कि जो कुछ करो कोई हर्ज की बात नहीं, हर अमल पर खुदा का फैसला आएगा। इसलिए अजमेर ये तबलीग की जो मेहनत है, इस मेहनत का एक ही मकसद है कि हर मर्द हर औरत अपनी ज़िंदगी में अल्लाह का बंदा बनकर जीना सीखे। अल्लाह की बंदगी के माने नमाज पढ़ना जैसे अल्लाह की बंदगी है, ऐसे खाना सुन्नत के मुताबिक खाना ये भी अल्लाह की बंदगी है, रात को आराम करना अल्लाह के नबी की सुन्नत के मुताबिक ये भी बंदगी है, कमाना हलाल तरीके से ये भी बंदगी है, और ख़र्च करना जहाँ अल्लाह ताला ने चाहा ऐसी जगह खर्च करना ये भी बंदगी है, हर चीज़ बंदगी है। हमारा हर अमल, जिस अमल को हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक करेंगे और अल्लाह के नबी के तरीक़े पर करेंगे और अल्लाह को खुश करने के लिए करेंगे, अल्लाह ताला उसे इबादत करार दे देगा। इस पर अल्लाह दुनिया में भी इसकी बरकतें देगा और इन अमल पर आखिरत की अबदी ज़िंदगी खुदा बना देगा। हाँ, ये एक चीज़ है, ये ज़िंदगी में लाना है। हाँ, औलाद को कैसे परवरिश करना, इसको सीखो। मुझे औलाद को क्या सिखाना, मेरी औलाद को क्या कैसे तरबियत करना, ये तमाम चीज़ें तालीम के ज़रिए अपने घरों में, हाँ इसको सीखो, किताबें हैं, किताबों में इन चीज़ों को सीखकर अपनी घरों में इसको लाओ। ये बात साफ है जी बहनों, जो काम करने के हैं अगर उन कामों में हम अपने आप को लगाएंगे तो न करने के कामों से हमारी हिफाजत हो जाएगी। काम करने के हैं, असर की नमाज के बाद करने का काम क्या है, अल्लाह की तस्बीह और जिक्र है। अल्लाह के नबी ने असर के बाद जिक्र की फजाइल बयान किए हैं, तो असर के बाद हमारे घरों में तिलावत है, जिक्र है, अल्लाह की याद है, इसको जब हम जिंदा करेंगे तो हमारा औकात ज़ाया होने से बच जाएंगे और जितना हम अल्लाह की याद और जिक्र में लगेंगे अल्लाह का ताल्लुक हमें मिलेगा, दिल में अल्लाह की मोहब्बत आएगी, दिल में सुकून आएगा। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मईन्नुल क़ुलूब, जितना तुम अल्लाह की इताअत करोगे और अल्लाह की याद करोगे अल्लाह तुम्हारे दिलों में सुकून देगा, चैन देगा, परेशानियों को खुदा हटाएगा। एक ज़िंदगी है। हाँ, और इसी के
बुनियाद पर आखिरत में खुदा जन्नत में दर्जा देगा। जन्नती लोग जन्नत में जब अल्लाह ताला इनको दाखिल करेंगे और जिन आमाल पर इन्हें जन्नत का दर्जे मिले होंगे, ये जन्नती जन्नत में जाने के बाद भी पछताएंगे, काश हमने दुनिया में इससे ज्यादा किया होता, और ज्यादा करते ताकि और दर्जात मिलते। एक एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने का सवाब और अजर जब इंसान कयामत के दिन देखेगा तो अपनी जिंदगी की उन मिनटों और सेकंडों से को जिसको अल्लाह के जिक्र के बगैर गुजारा है पछताएगा। इस बहनों, ये तबलीग और दावत की मेहनत में मर्दों को जो चार महीने के लिए निकाला जाता है वो इसीलिए निकाला जाता है ताकि इनका ईमान बने, खौफ खुदा दिल में आए, अल्लाह की बड़ाई अजमत आए, नबी के तरीकों पर जिंदगी गुजारने का जज्बा और हौसला पैदा हो और अपनी गलत जिंदगी से तौबा करें, और ये अपने बीवी बच्चों के हक पहचानें, अपने खानदानों का हक पहचानें और अपनी जिंदगी को सही रुख पर लाएं। इसके लिए और ये अल्लाह के दीन की मेहनत में अपनी जान और माल सलाहियतों को लगाएं, इसके लिए चार महीने मर्दों को निकालते हैं और साल का चिल्ला इसलिए निकालते हैं और महीने में तीन दिन इनको इसीलिए निकलने को कह रहे हैं और मकामी तौर पर अपनी मस्जिदों में अपनी मस्जिद की मेहनत में लगने को कह रहे हैं कि इस मेहनत को जब करते रहेंगे तो इससे इनके ईमान को पानी पहुँचेगा और इनकी ज़िंदगी में खौफ खुदा आएगा और इनकी ज़िंदगी में सुन्नतों का जज्बा आएगा और बाकी रहेगा तो ये अपनी ज़िंदगी को सही रुख पर लाएंगे, वरना माहौल इन्हें खींचेगा, नहीं चाहेंगे तो खींचेगा इनको गुनाहों की तरफ और गफलत की ज़िंदगी की तरफ और फजूल खर्ची की तरफ और अल्लाह को नाराज़ करने वाले कामों की तरफ, और जिस पर रात दिन मुसीबतों के दरवाजे खुलते ही रहेंगे। ऐसी औरतों से जो कहा जा रहा है कि बहनें भी अपनी ज़िंदगी की कुछ तरतीब बनाएं, ये भी महीने में तीन महीने में एक मरतबा तीन दिन की तरतीब बनाएं, अपने घर वालों को समझा कर और अपने घर में अपने बच्चों का इंतज़ाम करके ये तीन दिन अल्लाह की राह में जाएं और तीन दिन जाकर अपनी ज़िंदगी को एक सही मेहनत में मशगूल करके उन आमाल में अपने आप को मशगूल करेंगी जिससे अल्लाह ईमान के नूर दिल में उतारेगा और जिसके ज़रिए अल्लाह अपना खौफ अता फरमावेगा, ईमान में कुवत पहुँचाएगा। नमाजें सीखनी हैं, ये नमाजें जो हम पढ़ते हैं हमारी नमाजें सही नहीं हैं, इन नमाजों को अल्लाह की राह में निकल कर अपनी नमाज को सही सीखना, वहाँ जाकर ध्यान और तवज्जो के साथ नमाज पढ़ना, नमाज की सुन्नतें हैं, नमाज में क़िरात वगैरह है सही करना, और दूसरी अपनी बहनों के ऊपर मेहनत करना सीखना कि हम अपनी दूसरी बहनों को कैसे समझाएं और उन्हें सही ज़िंदगी की तरफ लाएं, ताकि हम घर आएंगे तो घर आने के बाद अपने बच्चों को हमें सही चीज़ पर लाना है, अपने मोहल्ले में अपनी जो बहनें हमारे पास बैठने के लिए आती हैं उन्हें समझाकर हम सही ज़िंदगी तरफ ला सकते हैं, और हमारी मेहनत पर जितने लोग सही ज़िंदगी पर आएंगे अल्लाह ताला शानहू इसका पूरा बदला जैसे उनको देगा इतना ही हमें बदला देगा, और हमारी आखिरत की एक बहुत बड़ी पूंजी बनेगी है। मरने के बाद यही आमाल काम आएंगे और यही इंसान को नफा पहुंचाएंगे। हाँ, कब्र के अजाब से बचाने वाली चीज नमाज की पाबंदी है कि नमाज की पाबंदी जितना इंसान करेगा अल्लाह कब्र के अजाब से उसे बचा लेगा। इसलिए हमारे घरों में कोई बेनमाजी नहीं होना चाहिए। अगर तुम्हारे शौहरों को नमाज पढ़ना नहीं आता तुम्हें इन्हें सिखाओ, तुम्हें नहीं आता तुम सीखो। इल्म सीखना फ़र्ज है, इतना इल्म का सीखना फ़र्ज है जो हमें हलाल और हराम की तमीज़ करा दे। हमारी नमाज हम पर फ़र्ज है तो नमाज को सीखना भी फ़र्ज है। हमारे बच्चों की औलाद हमारे ऊपर फ़र्ज है तो बच्चों की तरबियत करने का तरीका सीखना भी फ़र्ज है। जो काम जो अमल जिस दर्जे का है उसका इल्म भी उसी दर्जे का है। लिहाजा हमें और आपको माशाल्लाह बहुत सी अल्लाह की बंदियां मदरसों में जा रही हैं, कुरान शरीफ सही कर रही हैं, मसाइल सीख रही हैं, बहुत सी जवान बच्चियां माशाल्लाह अपने मोहल्लों में अपनी तालीम के लिए, लेकिन इल्म इसीलिए कि इसको ज़िंदगी में लाना है। इल्म है ज़िंदगी में लाने के लिए, अपनी नमाजों को अपनी आमाल को सही करना, हमारी जिंदगियां नमूना बने दूसरों के लिए।
आज दुनिया में गलत नमूने हैं, दुनिया में घरों में गलत तरीके भी शादी ना है, लिहाजा हर घर में वही शादियाँ जा रही हैं। जब हमें अल्लाह ने मालदार बनाया है, हमारे पास माल है, अब लेकिन इसके बावजूद हम अल्लाह को खुश करने के लिए अपने घर में शादियाँ सुन्नत तरीके पर करेंगे, और लोग जब इसको देखेंगे तो दूसरे लोग भी इसी तरह करेंगे। बाढ़ होती ना, बाढ़ में एक आदमी छींडा बनाता है तो सबके लिए जाना आसान हो जाता है। हाँ, ऐसे जब हम सही जिंदगियां अपने घरों में चालू करेंगे और अपने घरों में नमाजों का अहतमाम, सुन्नत का अहतमाम, तिलावत का अहतमाम, और अपने बच्चों को सुन्नत जिंदगी पर सिखाना, अपने बच्चों को सुन्नत वाले लिबास पहनाओ। याद रखो, जितने लिबास सुन्नत के खिलाफ तुम अपने छोटे बच्चों को पहनाओगी, अल्लाह के यहां तुम गुनहगार बनोगी। अपने बच्चों को बचपने से ऐसे न करो, खुदा को नाराज मत करो। ये बच्चे जितना अल्लाह के नबी की सुन्नत के खिलाफ जिंदगी गुजार रहे हैं और रहते हैं, अल्लाह नाराज होता है और आपसे भी नाराज होता है। और जितनी सुन्नत के खिलाफ की जिंदगी इनमें आएगी, ये अल्लाह के नाफरमान बनेंगे, फिर तुम्हारे भी नाफरमान बनेंगे। छोटे बच्चे वो तो कुछ नहीं समझते, बड़ों की जिम्मेदारी है। इन्हें पैदा होने के दिन से सुन्नत वाला लिबास पहनाओ, पूछो उलमा से। और बाहर के तैयार लिबास अपने बच्चों को मत पहनाओ जो सुन्नत के खिलाफ हो, मत पहनाओ, चाहे कितने सस्ते मिलते हो। सस्ते बिल्ले पर तुम पहनाओगी इन लिबासों के, फासिकों और फाजिरों के लिबास तुम जब अपने बच्चों को पहनाओगी, इनमें फिस्क और फुजूर आएगा। अपने बच्चों की तरबियत सुन्नत के मुताबिक करो, अपने घरों को अल्लाह के बंदों का घर बनाओ, कि हम तो अल्लाह के बंदे हैं, हमारे घर में अल्लाह की नाफरमानी नहीं होगी, नबी की सुन्नत के खिलाफ जिंदगी नहीं होगी। और इसको सीखने के लिए जमात में जाओ। जमात में 3 दिन जाना इसलिए है कि मुझे अपने घर में 24 घंटे की जिंदगी कैसे गुजारनी, इसकी अमली मशक है। जमात में निकल कर घर में तालीम कैसे करनी, नमाज का अहतमाम, तिलावत का अहतमाम, जिक्र का अहतमाम, लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाने की तरतीबें, ये तमाम चीज़ें अमली तौर पर सीखने का रास्ता, ये अल्लाह के राह में निकलना है। 3 महीने के बाद एक मरतबा ये तरतीब है कि औरतें 2 महीने तो घर रहें और 30 महीने में अपने घर से 3 दिन की जमात में निकलें। अल्लाह ने जिनको निकलने की तौफीक दी है वो आइंदा 10 दिन की तरतीब बनाए कि साल में एक मरतबा 10 दिन की तरतीब, बाकी हर तीसरे महीने और 3 दिन मुझे अल्लाह के रास्ते में निकलना है। और जिन बहनों का 3 दिन का बार बार कई बार लग गए, 10 दिन लग गए, अब ये आगे की सोचें कि मुझे चिल्ले की तरतीब बनानी चाहिए, अपने घर का इंतज़ाम करो बगैर इंतज़ाम के नहीं, और एक तरतीब बनाकर अपने चिल्ले के लिए अपने महरम को खुद तैयार करो। नरमी के साथ समझा कर, अपनी ज़रूरत समझ कर और तैयार करके फिर अपनी मस्जिद व जमात को खबर दो कि भाई हमें चिल्ले में जाना है, तो तुम्हारे चिल्ले की तरतीब बनेगी, वो भी हर तीसरे साल चिल्ले में जाना, और बीच के 2 साल जो हैं 10 दिन लगाना, और हर महीने में 3 दिन, एक मरतबा 10 दिन साल में और बाकी हर तीसरे महीने में 3 दिन का अहतमाम करो, खुद भी करो, अपने साथ अपनी सहेलियों को, अपने मोहल्ले की औरतों को तैयार करो, ताकि इनके अंदर ये फिक्र आए, इनके अंदर ईमानी जज्बा आए, ये अपने मोहल्लों में अपनी जिम्मेदारी से लोग दूसरों पर मेहनत करने वाली बने, हमारे मोहल्ले का दीनी माहौल बने, ईमानी माहौल बने, ईमान के तज़किरे जिंदा हों, जिसके नतीजे में हमारी ज़िंदगी में ईमान को पानी पहुँचेगा और हमारे अंदर ईमानी जज्बे पैदा होंगे, जिसके ज़रिए हमारे घरों से ये गंदगियाँ ख़त्म होकर हमारे घरों में ये बरकत लाने वाली ज़िंदगी आएगी, जिससे हमारे घरों में बरकतें आएंगी और अल्लाह ताला हमारे मोहल्लों में अपनी रहमतें उतारेगा, जिसके नतीजे में हमारी ज़िंदगी में सुकून और चैन मिलेगा। इसलिए अज़ीज़ बहनों, ये एक तरतीब है, अपने शोहरों को हर महीने में 3 दिन भेजो, चाहे थोड़ी तकलीफ उठाओ, इनसे कहो हम भूखे रहेंगे, पर 3 दिन जाओ,
उनको 3 दिन के लिए तैयार करो, उनका एक हफ्ता तय कर दो और उन्हें उस हफ्ते से पहले उनका याद ध्यान करते हुए जाना है। तुम्हारे घर के तुम्हारे बच्चे तुम्हारे शौहर 3 दिन के लिए जिस हफ्ते में जाने का तय करें उन्हें फजर की नमाज के बाद फौरन सामान तैयार करके दो कि आज तुम्हें 3 दिन जाना है, अभी अभी तस्वीर ले जा मस्जिद में रवानगी की बात होगा, अभी रवाना होना है, ये फौरन फजर की नमाज के बाद वही नाश्ता करके रवाना हो, इसकी फिक्र आप करो और इनको पहले ही से तैयार करो और रात ही को इनका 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 बिस्तर तैयार करके मस्जिद में भेजो कि तुम्हारा बिस्तर मस्जिद में रख के आओ, सुबह जल्दी से जाना है। आप फिक्र करोगी तो ये वक्त पर निकलेंगे और वक्त पर निकलने से 3 दिन जब पूरे लगाएंगे तो इनकी जिंदगी में इसका असर आएगा और जिस जहां जाएंगे वहां दीन की मेहनत जिंदा होगी, तुम्हें घर बैठे बैठे अल्लाह इसका सवाब देगा। जो अल्लाह के रास्ते में निकलने वाले को तैयार करता है अल्लाह उसको भी इतना ही सवाब देता है जितना निकलने वाले को देते हैं। हाँ, अपने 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 घर में मेहनत को जिंदा करो, तुम्हारा बच्चा 16-17 साल का जो बच्चा हो जाए उसको जहन बनाकर महीने में 3 दिन भेजो। अगर ये बच्चा स्कूल में पढ़ता है तो ये इसकी वैकेशन आने वाली होती है, उसको ध्यान में रखो इसका वैकेशन कब होने वाला है और उसको पहले से तैयार करो, बेटा वैकेशन में जमात में जाना है। ये जमात में जाएगा तो गुनाहों से बच जाएगा, वरना ये घर में फारिग रहकर किस्म किस्म की गलत चीज़ों को इसकी ज़िंदगी में आ जाएगी। और जब अल्लाह के रास्ते में जाएगा तो इसमें ईमान आएगा, अल्लाह का ताल्लुक पैदा होगा, इसमें इस बात का एहसास पैदा होगा मैं मुसलमान हूँ और मैं हुजूर का उम्मती हूँ, मेरी जिम्मे क्या है, अल्लाह का शुक्र है। जो स्टूडेंट जमातों में जाते हैं, जमात में जाने के बाद में एहसास पैदा होता है तो ये माशाल्लाह अपनी पढ़ाई के ज़माने में भी नमाज की पाबंदी करते हैं, लिबास सही पहनते हैं और अपनी स्कूल में बच्चों को सही बात समझाते हैं। हाँ, तो ये तमाम चीज़ें हमारे सबके जिम्मे हैं। आप बहनें अपनी ये प्रोग्राम में लाओ कि मुझे मेरे घर में मेरे जवान बच्चे मेरा शौहर मेरे भाई जितने भी हैं इन सबको समझा बुझाकर मुझे महीने में 3 दिन लगवाने हैं, 3 दिन लगाएंगे इनकी ज़िंदगी बनेगी। ये गलत ज़िंदगी से तौबा करेंगे, ये गलत माहौल से निकलकर सही माहौल में ज़िंदगी गुजारने वाले बनेंगे तो फिर इनकी ज़िंदगियाँ सही होंगी, इनका माल सही जगह लगेगा। हाँ, इनका माल सही जगह, ये अपने बाल बच्चों के हकूक को पहचानेंगे कि मेरे बीवी बच्चों का क्या हक है मेरे पर, और इंशाल्लाह तुम देखोगे अपने घर में हमारे घर की जिंदगी जन्नत का नमूना बनेगी इससे। तो ये दोनों चीज़ आपको करनी है, अपनी ज़ात से भी संभलना है और अपने ख़ानदान को संभालना है, अपने बच्चों को अपने शोहर को और अपने भाइयों को इन सब को संभालने के लिए इन अल्लाह के दीन की मेहनत में लगाने की कोशिश करनी है। आप बहनों को अल्लाह ने एक सलाहियत दी है जहन बनाने की, आप अपनी इन सलाहियतों को इस्तेमाल करो, आप अपनी सलाहियतों को जैसे दुनिया के कामों में इस्तेमाल करती हो इन्हें दीन की मेहनत में लगने में इस्तेमाल करो, ये दीन के कामों में लग जाएंगे तो गलत कामों से बच जाएंगे। दीन की मेहनत, नमाज का अहतमाम, जिक्र तिलावत का अहतमाम, सुन्नत का अहतमाम, आने वाली जमातों की मदद नुसरत करेंगे। आपके मोहल्ले में जो जमातें आती हैं आप अपने घर के मर्दों से कहिए मस्जिद में जमात है आज उसकी नुसरत के लिए जाइए, उनके साथ रहिए। कहना समझाना कोशिश करना हमारे बस में, फिर अल्लाह से दुआ मांगना कि अल्लाह इनके दिल को तेरे हाथ में इन्हें दीन की मेहनत में लगा दे, तेरे नबी वाली मेहनत इनको लगा दे और गलत मेहनतों से इनको बचा ले। तो इंशाल्लाह आपकी फिक्रों पर आपके घरों में भी सही जिंदगी आएगी, मोहल्ले में सही जिंदगी आएगी, बल्कि पूरी दुनिया में दीन की जिंदा होने का तुम जरिया बन जाओगे। जिन बहनों का चिल्ला लगा है, एक दो मरता चिल्ला लग गया, अब वो बहनें सोचें कि अल्लाह के दीन के तकाजे बाहर मुल्कों में कहाँ के हैं, मेरा माल उसमें लग जाए, इधर उधर लगाने के बजाय और गलत जगहों पर लगाने के बजाय अल्लाह के दीन पर हमारा माल लगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की बंदियाँ ऐसी भी हैं जो अपनी जान माल को अल्लाह के दीन पर लगाती हैं, अपने शौहरों को तैयार करती है और ये कहती तुम ये मेरे जेवरात लो और इसे बेचो अल्लाह के राह में दूर जाओ। अल्लाह की बंदियाँ जब जहन बनता है तो समा होता है,
और जब जिंदगी में ये समझ बूझ नहीं आती तो माल पता नहीं कहाँ कहाँ लग जाता है। इसी तरह बहनों, आप बहनों की, आप बहनों पर बड़ी जिम्मेदारी है। याद रखो, गोधरा में दीनी माहौल बनने का रास्ता औरतें हैं। हमारी बहन अगर ये तय कर लें कि नहीं, हमारे मोहल्लों में अब दीन आए, मर्दों में, औरतों में, बच्चों में, बूढ़ों में, और हमारे घरों में नबी की सुन्नत वाली जिंदगी आए और अल्लाह की बरकतें रहमतें हमारे घरों में आए, इसकी हमें मेहनत करनी है। आप थोड़ी मेहनत करोगी, थोड़ी जिक्र करोगी और अपने आप को सुन्नत वाली जिंदगी पर लाओगी, अल्लाह ताला शानो इसकी बरकत से हमारे घरों में दीन कुछ न कर देगा। और इस दीन के घरों में जिंदा होने की इतनी बरकतें आएंगी घरों में और इतनी अल्लाह की रहमतें आएंगी जिसको तुम खुद अपनी आंखों से देखोगी। और तुम्हारे घरों के इस माहौल में तुम्हारे बच्चों की परवरिश जो होगी तो ये बच्चे दीनदार बचपने से, इनके जज्बात दीन के बनेंगे। ये बच्चे घर में नमाज पढ़ेंगे, तुम नमाज पढ़ोगे तो ये भी सिजदा करेंगे। ये बच्चे घरों में तस्बीह पढ़ेंगे। ये बच्चे सुन्नत मदरसे में वक्त पर पढ़ने अपने शौक से जाएंगे, आपको कहीं जरूरत नहीं पड़ेगी। और ये बच्चे दूसरों की हिदायत का जरिया बन जाएंगे। इसलिए आप बहनों से गुजारिश ये है कि आप बहनें अपनी जिंदगी की तरतीब बनाएं और तरतीब बनाकर खुद की भी तरतीब बनाएं, खुद भी नमाज की पाबंदी करें, सुबह शाम की तस्बीहात का अहतमाम करें, कुरान की तिलावत का अहतमाम करें और सुन्नत घरों में खाना पीना सोना हर एक को सुन्नत के मुताबिक अपने खुद भी करें, अपने बच्चों को भी सुन्नत के मुताबिक सुनाएं और अपने घर वालों को भी अल्लाह की राह में निकालें ताकि वो वहाँ से वो चीज़ें सीख कर आएंगे तो आपके घरों में भी इंशाल्लाह वो चीज़ें आ जाएंगी। और खुद भी अपने तीन दिन का निज़ाम बनाएं। ये तो आपकी फिक्र पर है। आप जब फिक्र में लोगी तो इंशाल्लाह महरम तो तुम्हारी थोड़ी फिक्रों पर तैयार हो जाएंगे अपने। और जो जब तुम्हारे महरम भी तुम्हारे साथ तीन दिन निकलेंगे तो उस बस्ती में वो मर्दों में काम करेंगे और वहाँ की औरतों को तुम्हारे लिए आमाल में जोड़ने की फिक्र करेंगे। लिहाजा अज़ीज़ बहनों, एक बहुत बड़ी नेमत है दीन की मेहनत, इसको जिंदा करने की ज़रूरत है। बयान में आकर चले जाओ ये नहीं, मेहनत अपनी ज़िंदगी में लाओ। तीन दिन का लगाना, अपने घरों में आमाल को जिंदा करना, अपने घरों में जो मेहनत में मिलने उनको दावत देना कि उनके घरों में जिंदा हो, अपने मोहल्ले में हर मर्द की नमाज जिंदा हो, इसकी फिक्र करना। हमारे मोहल्ले में कोई बेनमाजी नहीं होना चाहिए, हमारे घर में हमारा कोई बच्चा बेनमाजी नहीं होना चाहिए, आपको उसकी फिक्र करनी है। जैसे आप फिक्र करती हो मेरे घर में हर बच्चे को खाना मिले और हर बच्चा खाना खा ले वक्त पर, आप उसकी फिक्र करती हो, ऐसा ही होता है। ऐसे आपकी ये फिक्र, मेरे घर में मेरा हर फर्द, घर का फर्द वक्त पर नमाज पढ़े, सुबह शाम तस्बीह जिक्र करे, कुरान पाक की तिलावत करे, जिंदगी को सुन्नत के सांचे में ढाल कर जिंदगी गुजारे और अल्लाह के रास्ते की मेहनत में अपने आप को जान माल के साथ लगाए। ये फिक्र आप अपने घरों में जब शुरू करेंगे इंशाल्लाह ये बहुत आसान हो जाएगी और पूरी दुनिया में अल्लाह के दीन के जिंदा होने का तुम्हें अल्लाह सवाब देगा। इसलिए आज से तय करके जाओ कि इंशाल्लाह अपनी जात से भी अपने घर में सुन्नत वाली जिंदगी, सुन्नत वाला लिबास, अपना भी लिबास सुन्नत वाला और अपनी औलाद को भी सुन्नत वाला लिबास पहनाना है और घर में नबी की सुन्नत वाली जिंदगी को हर चीज़ में लाना है और इसको हर घर में जिंदा करना है। इसके लिए हफ्तेवारी तालीम में जब तुम जाओ तो हफ्तेवारी तालीम में अपने मोहल्ले की जो बहनें हैं उन्हें अपनी मुलाकातों में तैयार करके उनको लेके जाओ, जवान बच्चियों को तालीम में लेके जाओ। यदि तालीम में बैठकर अल्लाह के नबी की बातों को सुनेंगी तो अल्लाह के नबी की अहादीस का एक नूर है वो इनके दिलों में उतरेगा और ये चीज़ इनकी ज़िंदगी में सही फिक्र लाएगी और इनके जज्बात अल्लाह की ताअत के बनाएंगी। लिहाजा आप ये भी फिक्र करें कि हमारे मोहल्ले में हर खातून हफ्ते वाली तालीम में शरीक हो और हर औरत अपने घर में अपने बच्चों को लेकर तालीम में बैठे। आधा घंटा अपने घर में रोज़ाना अपने बच्चों को लेकर बैठो, खुद और खुद अपने शौहर को भी फिक्र के साथ कि घर की तालीम में आप भी शरीक हो जाएं ताकि आपके आने पर बच्चे भी शरीक हो जाएंगे। और रोज़ाना आधा घंटा
अल्लाह की और अल्लाह के नबी की बातों को जब ये सुनेंगे और इस रहमत के उतरने वाले अमल में शरीक होंगे, जब तुम्हारे घर में इज्तिमाई तालीम होगी तो अल्लाह की रहमत के फरिश्ते आएंगे, अल्लाह की रहमत उतरेगी और अल्लाह ताला शानों इस तालीम की बरकत से हमारे अंदर अपनी इताअत का जज्बा लाएंगे। ये आता है ना कि जब तालीम में और ईमान के मजलिस में इंसान बैठता है और जब ईमान जिस मजलिस को पूरा करके उठता है तो आसमान की फरिश्ता आवाज देता है कि तुम्हारी बुराइयों को अल्लाह ने अच्छाइयों से बदल दिया और अल्लाह ने तुम्हारी मगफरत कर दी, मगफरत हो जाती है और हमारी जिंदगी में बुराइयों के बजाय इताअत का जज्बा और फिक्र आ जाती है। इसलिए आप बहनों से गुजारिश है कि अपने घर की तालीम का भी अहतमाम करें, खुद भी अपने अहतमाम से नमाज, जिक्र, तिलावत, तालीम और घरों में सुन्नत और जिंदगी गुजारें और अपने घर में तमाम के अंदर ये चीज़ आए उसकी फिक्र करें और खुद महीने में तीसरे महीने में 2 महीने तो तुम्हारे घर वाले और तुम्हारे बच्चे मस्जिद की जमात के साथ 3 दिन लगाएं, तीसरे महीने में आपको हमें हमारे साथ चलना है तो तीसरे महीने में उनको तैयार करके अपने 3 दिन लगाएं और इसी तरीके से 3 दिन अगर लग गए हैं तो साल में 1 मरतबा 10 दिन लगाएं। आपको इससे बहुत फ़ायदा होगा, साल में 1 मरतबा 10 दिन अपने शौहरों को अपने महरम को तैयार करो और 10 दिन लगाओ और फिर हर तीसरे महीने 3 दिन लगाओ और एक साल चिल्ला लगाओ, फिर 2 साल के बाद तीसरे साल फिर चिल्ला लगाओ। इंशाअल्लाह इस मेहनत की बरकत से खुदा हमें ईमान देगा, ईमानी ज़िंदगी देगा, दीन का दर्द और गम देगा, हमारे जज्बात ईमानी बना देगा और हमारे ज़रिए अल्लाह दुनिया में दीन के ज़िंदा होने का हमें ज़रिया बना देगा और इससे इंशाअल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत दोनों बन जाएगी। अल्लाह मुझे और आपको कहने से सुनने ज़बर की तौफीक नसीब फरमाए। इसके लिए सब तय करो कि इंशाअल्लाह आज से इस तरतीब को घर में लाएंगे और अपने मर्दों को भी इंशाअल्लाह इस मेहनत के तैयार करेंगे। कौन कौन करेगा नाम लिखो और यहाँ भेजो, या तो हमारी तो तश्कील है, हम तो जो कहते हैं उसको करने के लिए खुद तैयार करते हैं। आप बहें इरादा करो, नीयत करो, दिल में एक बात को लो, फिर नमाज के बाद अल्लाह से मांगो कि अल्लाह हमारे घर में मेहनत जिंदा कर दे और हमें भी तौफीक दे दे, आसान कर दे। अल्लाह ताला बहुत कदर करने वाले हैं, बंदे की थोड़ी सी नियत इरादे पर खुदा नवाजते हैं। लिहाजा आप बहने तय करो कि इंशाअल्लाह हम अपने घरों में जो बातें हमसे कही गई हैं इंशाअल्लाह आज से करेंगे और हम भी 3 दिन लगाएंगे और अपने घर वालों को भी इंशाअल्लाह अल्लाह के रास्ते में निकलने के लिए तैयार करेंगे। इसके लिए आप बहने एक चंद मिनट में इरादे करें, नाम लिखें और नाम लिखकर हमें दे दें। सुभानक اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات ترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، ہماری سیئیات کو حسنات سے مبدل فرما، دین کا درد اور غم اور فکر میں نصیب فرما، اے اللہ تیری طاعت اور زندگی میں نصیب فرما، تیری منع فرمانی اور زندگی سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ جب تک دنیا میں رکھے زندگی کے ہر لمحے کو اور مال کے ہر پیسے کو تیری رضا اور احکاموں میں اور تیرے دین کے تقاضوں میں لگانے کی توفیق نصیب فرما اور جب دنیا سے جانے کا وقت آئے کمال ایمان کے ساتھ
तेरी रजा वाली मौत नसीब फरमा, तेरी नाराजगी वाली मौतों से हमारी हिफाजत फरमा। अय अल्लाह दुनिया बकते बकते, दुनिया बटोरते बटोरते, गुनाह करते मरने से हमारी हिफाजत फरमा। अय अल्लाह तेरे दीन की मेहनत करते हुए तेरे रास्ते की तेरी इंतहाई गुरु वाली मौतें हमें नसीब फरमा। अय अल्लाह गुनाहों की नफरत हमारे दिल में पैदा फरमा, अपनी ताअत का शौक और जज्बा हमें अता फरमा। हमारी जान और माल को तेरे नबी वाली मेहनत के लिए कबूल फरमा। हमारे हर घर में अय अल्लाह पाँच वक्त की नमाजों को, तेरे नबी वाली मेहनत को, जिक्र तिलावत और तालीम को, नबी वाली सुन्नत और ज़िंदगी को, अय अल्लाह नबी वाली मेहनत और फिक्रों को हमारे घर घर में तो जिंदा फरमा दे, और एक एक मर्द औरत में जिंदा फरमा दे, और हमारे बच्चों की ईमानी और दीनी तरबियत को हमारे घरों में तो जिंदा फरमा दे। अय अल्लाह अब तक जो हमने गफलत से ज़िंदगी गुजारी उसे माफ़ फरमा दे, पूरी उम्मत को माफ़ फरमा दे, और बाकी ज़िंदगी को अय अल्लाह तेरी ताअत के साथ और तेरी नबी वाली मेहनत और फिक्रों के साथ हमें गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। हमारे जमा होने को कबूल फरमा, कहने सुनने को कबूल फरमा, हम सबको तो कबूल फरमा, और पूरी उम्मत के एक एक फर्द को अपने अपना बंदा बनकर और तेरी नबी का नुमाइंदा बनकर, तो उम्मती बनकर ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमा। हमारे परेशान हालों की परेशानी को दूर कर फरमा, बीमारों को शिफा नसीब फरमा, हाजत बंदों की जायज हाजतें पूरी फरमा, कर्जदारों के कर्जों का अदा फरमा, मजलूमीन की हिमायत फरमा, जालिमीन को सच्चे पक्की तौबा की तौफीक नसीब फरमा, मजनूनीन को सिजदे से रिहाई नसीब फरमा। अय अल्लाह बेनिकाहों के निकाहों का इंतज़ाम फरमा, इन्हें नेक और सारे जोड़ा नसीब फरमा। अय अल्लाह बे औलाद को नेक सारे औलाद नसीब फरमा, और जिनकी औलादें हैं इनकी औलादों की तो ईमानी आमाली अखलाकी मामलाती माशरती दावती हर लाइन से तो आफे के साथ तरबियत फरमा। अय अल्लाह मौत से पहले पहले, अय अल्लाह अपनी गलत ज़िंदगी से सच्ची पक्की तौबा की तौफीक नसीब फरमा। अय अल्लाह हमें और पूरी उम्मत को अपनी गलत ज़िंदगी पर सच्ची पक्की तौबा की तौफीक नसीब फरमा, और अय अल्लाह तेरी रजा वाली ज़िंदगी नसीब फरमा कर, अय अल्लाह तेरे दीन की मेहनत के जान माल खपाने की तौफीक नसीब फरमा। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जो खैर के लाएंगे दुआएं मांगी हैं हम तुझसे मांगते हमें अता फरमा। जिन जिन शुरू से पनाह चाहिए हम पनाह चाहते हैं, हमें पनाह नसीब फरमा। अय अल्लाह हमारी कब्रों को तो जन्नत का बाग बना दे, और हमें अय अल्लाह तेरी मौत नसीब फरमा दे, क़यामत के दिन अपने अर्श के साया नसीब फरमा दे, अपने नबी के नूर वाले हाथों से जाम कौशल नसीब फरमा दे, जन्नत अल-फिरदौस में बग़ैर हिसाब के हमारा जन्नत में दाखिला फरमा दे। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंत समीउल अलीम, तुब अलैना इन्नका अंत तवाबुर रहीम। अल्लाहुम्मा आमीन। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सैयदना मुहम्मद व आलिही व सहाबी अजमईन बिरहमतिक या रब्बल आलमीन। सीधे अपने घर जावे, टोले बनकर न जावे, आहिस्ता आहिस्ता अपने सब अपने घरों पर पहुंच जावे।